गुड मॉर्निंग क्लास, आई एम योर असिस्टेंट टीचर ऑफ क्लास 6। टुडे वी विल कंटिन्यू आवर रीडिंग ऑफ चैप्टर नंबर 2 ऑफ ज्योग्राफी। सो ओपन पेज नंबर 16। एनवायरमेंटल पॉल्यूशन is seriously upsetting the relationship between lithosphere, atmosphere and hydrosphere. For example, oil slick and other waste that flow into water bodies affect the rate of evaporation and cause havoc to marine life. As a result, rainfall patterns get disturbed. This in turn affects plant growth adversely. So, since plants are basic source of food on the earth, the whole balance of nature is upset. These phenomena are becoming increasingly visible all around us. Soil erosion. There is an increasing demand for food for man and his cattle. This heavy pressure on agriculture is affecting the quality of land and causing soil erosion on a large scale. Protecting the environment. Protection of the environment has become very important issue today, not only in the India but all over the world. Some of the important measures being taken are, first, reforestation and afforestation, that is growing more trees. Many national parks and sanctuaries have been started for protecting plants and animals. Second, using alternative fuels like CNG, compressed natural gas in vehicles in place of petrol or diesel. Third, prohibiting the use of polythene bags. When discarded, these bags do not decompose and mix with the soil like other organic waste. Fourth, to restrict growth of human population through various measures including creating awareness and spreading literacy. Fifth, preventing pollution by inculcating clean habits, keeping the environment clean through proper handling of wastes. Many other such important steps are being taken for protecting and preserving the environment. Now you have to read this verbs by yourself. Okay, class. So first of all, come on page number 11. Come on page 11. Let me explain this page one. Okay, so let's start the explanation. The Earth is a unique planet because it is the only planet in the solar system which supports life. जो Earth है वही एक unique planet है, क्योंकि सिर्फ Earth पे ही पूरे solar system में, अगर हम 8 planets में देखें तो सिर्फ Earth में ही क्या है, life possible है. Land, water और air जहाँ भी होंगे, ये तीन features जहाँ होंगे वहाँ क्या है, life possible है. तो यही है 3 realms of the Earth. okay, जो हमें लाइफ, लैंड भी चाहिए, हमें एयर भी चाहिए, हमें वाटर भी चाहिए अगर हमें ज़िंदा रहना है. और क्लाइमेटिक कंडीशंस भी सही होनी चाहिए. यही नहीं कि ठंड पड़ती रहे तो हम बीमार पड़ जाएंगे, परेशानी होगी, ठंडी ठंड होगी, गर्मी ही गर्मी होगी. इंडिया पे अर्थ पे भी काफ़ी कॉन्टिनेंट्स, काफ़ी जगहें ऐसी हैं जहाँ पर बर्फ़ ही रहती है. काफ़ी कंट्रीज़ हैं ऐसी जहाँ पे कभी गर्मी होती ही नहीं, बर्फ़ ही रहती है. और कुछ ऐसी हैं कि यहाँ गर्मी गर्मी रहती है, वहाँ ठंड होती ही नहीं. ठीक है, तो अलग अलग क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं. ऐसे ही जो अर्थ के 3 डोमेन्स बना दिए गए हैं, विच इज़ रील्स 3 हैं, इन तीनों को ही देख के 3 रील्स और बनाई हैं, विच इज़ लिथोस्फेयर मतलब लैंड, हाइड्रोस्फेयर मतलब वाटर, एटमोसफेयर मतलब एयर और बायोस्फेयर मतलब लाइफ. लिथोस्फेयर के बारे में पढ़ेंगे पहले हम, फिर हम हाइड्रोस्फेयर के बारे में पढ़ेंगे, फिर हम एटमॉस्फेयर के बारे में पढ़ेंगे और फिर हम पढ़ेंगे बायोस्फेयर के बारे में. तो पहले आ जाते हैं हम लिथोस्फेयर क्या है. तो लिथोस्फेयर जो है वो आउटर मोस्ट
सॉलिड लेयर है किसकी, अर्थ की, मतलब जो सॉलिड मतलब जिस पे हम रहते हैं, लैंड पे ही हम लोग रहते हैं। इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड द क्रस्ट ऑफ द अर्थ, लिथोस्फेयर को क्या कहते हैं, क्रस्ट ऑफ द अर्थ। ओके, इस प्रिल्म पे क्या है, इस पे काफ़ी कॉन्टिनेंट्स हैं, फ्लोर ऑफ ओशियंस हैं, वी हैड माउंटेन्स, प्लेट्यूज, प्लेन्स, काफ़ी लाइफ प्लांट्स हैं जैसे एनिमल्स हैं, ह्यूमंस हैं, सॉइल लेयर दैट अलाउस प्लांट ग्रोथ, प्लांट्स सॉइल है जो कि प्लांट ग्रोथ, मतलब यहाँ पे लैंड पर, लिथोस्फीयर मतलब लैंड पे ह्यूमन बींग्स रहते हैं, हम लोग रहते हैं, प्लांट्स रहते हैं, एनिमल्स रहते हैं, काफ़ी रिसोर्सेज हैं लैंड के अंदर, काफ़ी रिसोर्स होते हैं ऑयल के, गैस के या कुछ मिनरल्स के। ठीक है, लिथोस्फीयर की टू टाइप्स होते हैं, विच इज क्रस्ट, कॉन्टिनेंटल एंड ओशियनिक। ओके, तो द कॉन्टिनेंटल क्रस्ट रन्स बिलो द कॉन्टिनेंट, जो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है वो किसको रन करता है, कॉन्टिनेंट्स को। अभी हम आगे पढ़ेंगे कॉन्टिनेंट्स क्या होते हैं। इट इज द अपर क्रस्ट, ये क्या है, ऊपर की तरफ है, और इसे क्या कहते हैं, साइल भी कहते हैं। एज इट इज मेड अप ऑफ सिलिका एंड एल्यूमिना, क्योंकि ये जो क्रस्ट है ये किससे बना है, सिलिका और एल्यूमिना से, तो इसीलिए इसे सिलिका का SI और एल्यूमिना का AL, इसीलिए इसे साइल भी कहते हैं। इसकी थिकनेस क्या है, 40 to 100 किलोमीटर, किसकी, कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की बात कर रहे हैं फिलहाल हम। ओके, अब ओशियनिक क्रस्ट क्या होता है, ये क्रस्ट के नीचे का पार्ट है, ये क्या था, ये कॉन्टिनेंट्स के नीचे का पार्ट था, और इसको अपर क्रस्ट था, ये ऊपर था क्रस्ट के, और ये क्रस्ट के नीचे का है, कहाँ का, ओशियंस की बात हो रही है, यहाँ किसकी बात थी, कॉन्टिनेंट की बात थी, यहाँ थी ओशियंस। इसको भी, इसको क्या कहते हैं, सीमा बोलते हैं, इसे कहते थे साइल, इसे कहते हैं सीमा, क्योंकि ये सिलिका और मैग्नीशियम से बना है, सिलिका का SI और मैग्नीशियम का MA, तो हो गया सीमा। ये बहुत पतला है, कितनी है इसकी थिकनेस, 6 किलोमीटर है सिर्फ, और इसकी कितनी थी, ये थिकर था अंडर द माउंटेन्स। ठीक है, अब कॉन्टिनेंट्स क्या है, कॉन्टिनेंट्स 7 कॉन्टिनेंट्स हैं अर्थ पे, विच इज एशिया अफ्रीका एंड यूरोप, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, एंटार्क्टिका एंड ऑस्ट्रेलिया। अब हम नेक्स्ट वीडियो में एक एक करके सारे कॉन्टिनेंट्स के बारे में पढ़ेंगे। ओके क्लास, अब आपको पार्ट सी था ये रीडिंग का, मैंने इसमें एक्सप्लेन भी कर दिया है फर्स्ट पेज, तो आपको फर्स्ट पेज भी रीड करना है और पार्ट सी भी रीड करना है। थैंक यू क्लास एंड हैव अ नाइस डे, गुड बाय।